Birds. Birds are of various color and sizes. Look at the picture given below. Label the birds correctly. Also write on one word to describe each of them. ये birds देखो और इसमें describe करो कि ये क्या क्या है. तुम जब पढ़ोगे उसके बाद ही तुमको पता चलेगा ये क्या है. Birds are animals that can fly because they have wings and light bodies. They do not have teeth. They have beaks. Let us learn about their beaks in the birds. इन लोगों का क्या होता है? इन लोगों का beaks होता है. इन लोगों का कोई hand नहीं होता है. इन लोगों का कोई teeth नहीं होता है. ये ऐसे ही fly करते हैं क्योंकि ये fly कर सकते हैं. इसका wings रहता है. Beaks. A bird uses its beaks to catch and eat food. बर्ड्स का बिक्स होता है जिससे वो लोग कैच कर सकता है, ईट फूड कर सकता है. डिफरेंट बर्ड्स हैव डिफरेंट काइंड्स ऑफ बिक्स डिपेंडिंग अपॉन द फूड्स दे ईट. डिफरेंट बर्ड्स अलग अलग बिक होता है. उन लोगों का अलग अलग तरीका सा खाने का हैबिट भी होता है. बर्ड्स सच एज अ स्पैरो एंड पिजियन ईट नट्स एंड सीड्स. स्पैरो एंड पिजियन नट्स एंड सीड्स खाते हैं. दिस बर्ड्स हैव स्ट्रॉन्ग शॉर्ट हार्ड बिक्स दैट हेल्प देम टू क्रैक ओपन देयर फूड. ये छोटा छोटा चोंचीला होता है बहुत ज़्यादा जिसमें वो ग्रेन्स को फूटा करके वो लोग खा सकते हैं. स्पैरो एंड पिजियन. फ्लेश ईटिंग बर्ड्स सच एज ईगल वल्चर एंड हॉक फीड ऑन स्मॉल एनिमल्स एंड बर्ड्स एंड एनिमल्स. दे हैव स्ट्रॉन्ग शार्प एंड हुक बीक फॉर टीयरिंग फ्लैश. इन लोगों का ऐसे हुक जैसा होता है तो वो टीयर कर सकता है फ्लैश को. फ्लैश मतलब कच्चा मीट को. ईगल एंड वल्चर होता है. Birds such as woodpecker have strong pointed beak. Such beak help them to poke holes into the hard tree trunks and pull out the insects from the holes. Hoops use their beak to look for their inside existing tree holes. वो लोग ऐसे इन लोगों का इतना चोचीला होता है कि ये पूरा वुड के अंदर हो जाता है. ये वुड पेकर उससे ही टकरा के वो लोग खाते हैं या कुछ चीज़ को बाहर निकालते हैं. Woodpecker hoop. Water birds such as duck and goose have broad and flat beaks. इन लोगों का broad and flat होता है तो क्या होता है? These birds take muddy water. इन लोगों का muddy water मिलता है और muddy water लेके वो लोग वहाँ पे मड से सब कुछ insects निकाल के खाते हैं. These birds take in muddy water and insects, worms and plants and their beaks. वो लोग plants and beaks को वहाँ से सब कुछ खाते हैं वाटर से निकाल के. Birds such as sunbird and hummingbird suck nectar from their flower. They have long and pointed beaks which help them to suck nectar. ये इन लोगों का शॉर्ट लॉन्ग एंड एकदम पॉइंटेड होता है तो क्या होता है? फ्लावर से वो नेक्टर निकाल के खा सकते हैं. ऐसे वो लोगों का बीक होता है. Feet and claws. Birds have 2 feet usually with their 4 toes on it. इन लोगों का 4 ऐसे उंगली होता है. They use their feet to walk and hop around as small as to catch the whole food. इन लोगों का small हाथ से क्या होता है? Catch food करना होता है या hold करना होता है. Flesh-eating birds such as eagle and vulture have very sharp claws called talons. इन लोगों का जो claws होता है इसको बोला जाता है talons जो पकड़ के ले लेता है, छीन लेता है. Using these talons, they pick up the small animals such as toad, mice and rat. इससे क्या होता है? एंका जैसा होता है, हैंगा जैसा जब पकड़ के लेके चले जाता है. Perching birds such as crow, sparrow, pigeon and parrot use their feet to hold the trees, branches and sit on them. They call perching. लोगों का इतना छोटा छोटा होता है वो पर्चिंग करने के लिए होता है मतलब पकड़ने के लिए होता है बैठने के लिए.